Welcome back once again. I'm going to resume the start story named Chief Sheeran's Speech. Okay, from page number 44, I'm just going to start. To us, the ashes of our ancestors are sacred. Sacred, that means holy. And their resting place, holy, that means pavitra hota hai. And their resting place is hallowed ground. Jo yahan pe dhool hai, jo dust hai, wo bhi jo hai humare ancestors ki yaadon se bhari padi hai, wo bhi humare liye bahut zyada pavitra hai. You wander far away from the graves of your ancestors. कहीं ना कहीं आप जो है regret करते हैं अपने ancestors के grave को, इस वजह से जो है आप wander करके कहीं से आए हैं. That means you are just wandering far away from your native place. आप जो है अपने native place से काफी दूर चले आए हैं, और ये sense देता है regret को. कहीं ना कहीं आप जो है dishonor करते हैं अपने ancestors को. And grave your ancestors and seemingly without regret. आपको इस बात का अफसोस भी नहीं है कहीं ना कहीं कि हम लोग अपने नेटिव लैंड को छोड़ के चले आए. Your religion was written upon the table of stone. This is a phrase that means eternal. That means कभी भी जो ना मिटाया जा सके. Sorry. Your religion was written upon the table of stone by the iron finger of your God. आप लोगों का जो destiny, आप लोगों का जो fate है, आप लोगों की जो किस्मत है, कहीं ना कहीं आपके भगवान के द्वारा लिखी गई है iron finger से, जिसको मिटाया नहीं जा सकता है. Here tablets of stone, that means eternal things, जो कभी भी किसी के द्वारा ना मिटाया जा सके, जो firm हो, पूरी तरह से rigid हो, firm हो. Okay. God, so that you could not forget. आपका जो किस्मत है वो आपके भगवान के द्वारा लिखा गया है iron fingers, table of stones है, जिसको कभी भी भुलाया नहीं जा सकता है. The red man could never comprehend or remember it. Red man जो है कभी भी comprehend नहीं कर सकता है, कभी भी किसी चीज को explain नहीं कर सकता है, ना ही वो याद किया जा सकता है. Our religion is a tradition of our ancestors. कहीं ना कहीं जो हमारे ancestors ने जो हम लोगों को जीने का तरीका सिखाया, वही हमारे लिए जो है हमारा religion है. The dream of our old men gave them in 7 hours. 7 hours, that means silent hours during the night hours. 7 hours of the night by the great spirit. कहीं ना कहीं जो great spirit के द्वारा हम लोगों को रात के समय में जो हमारे ancestors इतने ज़्यादा love करते हैं इस land को, कि वो रात के समय में उनके spirits यहाँ आया करती हैं, वो सपने में आते हैं, हम लोगों को guide करते हैं how to lead the life, किस तरीके से जीवन को जिया जाए. वो ही चीजें हमारा रिलीजन है, और हम लोगों को उसको याद नहीं करना पड़ता है आपकी तरह, बल्कि वो हमारे हार्ट में लिखा गया है, वो हमारे हार्ट में इंस्क्रिप्टेड है कहीं ना कहीं. द ड्रीम्स ऑफ आवर ओल्ड मैन गेव अस द given them in 7 hours of the night by the great spirit, and the vision of our schemes is written in the heart of our people. कहीं ना कहीं जो vision है, जो चीजें हमारे ancestors के द्वारा दी गई हैं, जो जीने का तरीका बताया गया है इस nature के लिए, जो उन्होंने बताया वो हमारे heart पे लिखा गया है, इस वजह से हम लोग उसको भूल नहीं सकते हैं. Your dead says to love you and the land of your nativity as soon they pass the portals of the tomb and wander away beyond the stars. आपके जो लोग, आपके जो स्टार्स गुजरे, जो मर गए, वो बियॉन्ड द स्टार्स जैसे ही जाते हैं, कहीं ना कहीं वो तुरंत ही इस पूरे लैंड को भूल जाते हैं. दे आर सून फॉरगॉटन एंड नेवर रिटर्न. वो तुरंत मरने के बाद वो स्टार्स के पास जब जाते हैं, जब स्काई में चले जाते हैं, तो वो शायद अपने जमीन से, शायद अपने नेटिव लैंड से इतना ज्यादा लव नहीं करते हैं, इसी वजह से वो तुरंत ही अपने नेटिव प्लेस को भूल जाया करते हैं. द ड्रीम्स ऑफ सॉरी The line has been repeated. Please mark the line here. Your dead cease to love you and the land of their nativity as soon as they pass the portal of the tomb and wander away beyond the stars. Please mark the line. This is a very important line. They are soon forgotten and never return. Who will never return? The ancestors of the white will never return. Because वो इतना ज़्यादा love नहीं करते हैं इस land से जितना ज़्यादा love हम लोग करते हैं अपने लैंड से. अगे दे स्टिल लव इट्स वर्डेंट वैलीज, इट्स मर्मरिंग रिवर, इट्स मैग्निफिसेंट माउंटेन, स्क्वर्टेड वेल्स एंड वर्डेंट लिंक्ड लेक एंड बेज. ही इज एक्चुअली डिस्क्राइबिंग द होल एस्पेक्ट्स ऑफ नेचर, दैट एवरी एस्पेक्ट कैरी आवर एंसेस्टर लेगेसीज. कहीं ना कहीं हम यहाँ पे जो चीजें हैं वो सब की सब चीजें जो है हमारे एंसेस्टर्स की यादों से भरी पड़ी हैं. जो एकांत जो घाटी दिख रहा है, वैलीज दैट मीन्स घाटी, जो नदियां मरमरिंग करती हुई बह रही हैं, वो भी हमारे एंसेस्टर्स की यादों से
से भरी पड़ी हैं. इवन यानी टेंडर फाउंड अफेक्शन ओवर द लोनली हार्टेड लिविंग एंड ऑफन रिटर्न फ्रॉम द हैप्पी हंटिंग ग्राउंड टू विजिट. उनके हंटिंग ग्राउंड, व्हाई द चीफ सीटल हैज यूज्ड अ वर्ड हंटिंग ग्राउंड, क्योंकि वहां पे वो शिकार बने थे. वही लोग के आने के बाद एक युद्ध हुआ जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए. सो हंटिंग ग्राउंड हैज बीन गिवन हियर, गाइड कंसोल एंड कंफर्ट देम. कहीं ना कहीं जो हमारे लोगों को कौन कंफर्ट देता है, कौन कंसोल का मतलब हो गया टू इंस्पायर, कहीं ना कहीं जीवन जीने के लिए इंस्पायर करना. कौन करता है? तो हमारे एंसेस्टर्स जो इस लैंड से जा चुके हैं, वो इतना ज्यादा लव करते हैं इस लैंड को, मरने के बाद भी उनकी स्पिरिट्स यहां पे आया करती हैं. डे एंड नाइट कांट डवेल टुगेदर, एक साथ दिन और रात नहीं हो सकता है. द मैन हैज एवर फ्लीड द अप्रोच ऑफ व्हाइट मैन, कहीं ना कहीं रेड मैन जो है वो जिस प्रकार से माउंटेन पे लगने वाला मिस्ट सूरज के निकलने के कारण खत्म हो जाता है, ठीक उसी प्रकार से व्हाइट लोगों के आने के वजह से जो है रेड लोगों का वजूद ही खत्म होने पे आ गया. एंड द लाइन हैज बीन गिवन हियर, एज द मॉर्निंग मिस्ट फ्लीज बिफोर द मॉर्निंग सन. ओके, हाउएवर योर प्रपोजिशन सीम्स फेयर, आपका जो प्रपोजिशन है, आपका जो प्रपोजल है, जो आप हम लोगों से चाहते हैं, कहीं ना कहीं वो फेयर हो सकता है. आई थिंक दैट माई पीपल विल एक्सेप्ट इट, जो आपका प्रपोजिशन है मेरे लोगों के द्वारा हो सकता है एक्सेप्ट भी कर लिया जाए. विल रिटायर टू देम द रिजर्वेशन यू ऑफर देम, और हो सकता है वो इसको रिफ्यूज भी कर दें. देन वी विल ड्वेल अपार्ट इन पीस, अगर हम लोग आपको ये लैंड दे देते हैं तो क्या हम लोगों को पीस में रहने की अनुमति होगी? क्या हम लोग अपने जीवन को शांति के साथ पाएंगे? फॉर द वर्ड ऑफ द ग्रेट व्हाइट चीफ सीम्स टू बी द वर्ड ऑफ नेचर स्पीकिंग टू माई पीपल, ऐसा लग रहा है जैसे व्हाइट लोग जो बोल रहे हैं वो नेचर के द्वारा बोला गया है. दैट मींस ही थिंक दैट एक्चुअली चीफ सीटल इज थिंकिंग दैट वी आर ऑर्फन्स एंड वी आर नाउ लुकिंग एनी लुकिंग हियर एंड देयर फॉर सम हेल्प. कहीं ना कहीं वो अपने आप को ऑर्फन के तौर पर ट्रीट कर रहा है, जो इधर उधर मदद की तलाश में भटक रहा है. Okay, then we will dwell apart in peace from the word of the great great white seems to be the word of nature speaking to my people out of dense darkness. कहीं ना कहीं होप की एक किरण क्या है, तो वाइट लोग ही वो, वाइट लोगों का विचार ही इनके लिए होप है. अगर वो चाहें तो इनको रहने दे सकते हैं यहाँ पे. It matters little where we pass the remnant of our days. कहीं ना कहीं हम लोग जो है अपने remnant days को pass कर चुके हैं. They will not be many. अब लोगों की जनसंख्या काफी कम हो चुकी है. अब इसके tribe के लोग जो हैं वो काफी कम बचे हैं. The Indian night promised to be dark. अब जो रातें थी और भी ज्यादा गहरी dark होती चली जा रही हैं. Not a single star of hope hover. Hover that means मंडराने को बोला जाता है, सर के ऊपर मंडराने को. Over his horizon, he has no hope. Chief Sheridan is expressing that we haven't any hope. How to survive in this world? कैसे हम लोग यहाँ survive करें? इसका भी कोई अब आशा की कहीं किरण नहीं दिख रही है. Green fate seems to be on the red man's trial. कहीं ना कहीं green fate जो है जो बुरी चीजें हैं अब कहीं ना कहीं fate पे हावी हो चुकी हैं red man's के fate पे. And wherever he will hear the approaching footstep of his fellow destroyer, जहाँ पे वो सुन सकता है किसको? तो अपने destroyer के footsteps को. जिस प्रकार से कोई डो, द वर्ड हैज बीन गिवन हियर डो, डी ओ ई, दैट मींस डियर, हिरन. जिस प्रकार से कोई हिरन जो है घायल अवस्था में जंगल में पड़ा है और वो शिकारे के आने की आहट उसको मिल रही है, लेकिन वो वहां से कुछ कर नहीं सकता है, वो वहां से भाग नहीं सकता है, ठीक उसी प्रकार से रेड इंडियन की स्थिति हो चुकी है. ओके, वी विल रिज्यूम दिस स्टोरी इन अनदर वीडियो. थैंक यू फॉर वॉचिंग.